राज्य को माड़ी आसुची लघुचाप आसंता 12 घंटा मध्य यह लघुचाप परिणत होगा सहित 24 घंटा मध्य वेलमार लो प्रेसर परिणत होगा जाऊँगी घूर्णिबलय सेपटे पाणीपाग विभाग एने जारी कर बड़ सूचना कि परवर्ती 24 घंटा मध्य यह डिप्रेसन बा अवपातर रूप नेब जार प्रभाव अनेक जिले में देखा मिल विशेषकर दक्षिण ओडिशा समेत उपकूल जिला मानक प्रबल अति प्रबल वर्षा नहीं पाणीपाग विशेषज्ञ सुरेंद्रनाथ पशुपालक सूचना देते सेपटे पाणीपाग विभाग एने जारी कर जिला को येलो वार्निंग सहित आउ किसी जिला को ऑरेंज वार्निंग तेबे आज एवं आसंता काली पई केउ सब जिला को येलो एवं ऑरेंज वार्निंग जारी होइछि निश्चय जानि रखंतु जाकि एबेबेर बड़ खबर तेबे भिडियोटी को देखिया पूर्व आज आपण मान अंचल स्थिति कौन रही खरा सहित गुळुगुळी किंबा वर्षा केते परिमाण रही निश्चय कमेंट माध्यम जणाई दिंतु यासो भिडियो भल लगे लाइक कर दे चैनल को सब्सक्राइब करी घंटी बटन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन घंटी को दबाई दिंतु सबु समय पाणीपाग जंतु ताजा अपडेट पाई परिबे। तेबे पाणीपाग केन्द्र मिलिथिबा नुआ सूचना अनुसार राज्य को पुणी आसुची लघुचाप जार प्रभाव आज आसंता 22 तारिख पर्यंत देखा मिल विशेषकर उपकूल जिला समेत दक्षिण ओडिशा रे प्रबल अति प्रबल वर्षा सहित पवनर बेग घंटा को 45 रु 55 किलोमीटर बहिबा नहीं पाणीपाग विभाग जारी कर नुआ सूचना सेपटे पाणीपाग विशेषज्ञ सुरेंद्रनाथ पशुपालक देथिबा नुआ रिपोर्ट अनुसार राज्य को आसुथिबा लघुचाप उत्तर पश्चिम को गति कर बंगोपसागर डिप्रेसन रूप नेबा सहित पश्चिम उत्तर पश्चिम को पुणी गति कर ओडिशा आंध्र प्रदेश मुहाब जार प्रभाव में दक्षिण और उपकूल ओडिशा रे प्रबल वर्षार संभावना करछि पाणीपाग विभाग से नहीं आज किसी जिला को येलो वार्निंग जारी कर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र तेज से जिला गुड़िक हूँ कोरापुट मालकानगिरी रायगड़ा गंजाम और गजपति जहाँकि 5टी जिले में आसंता 24 घंटा मध्य प्रबल अति प्रबल वर्षार सूचना देछि पाणीपाग विभाग यह सह आसंता काली किसी जिला को येलो वार्निंग सहित किसी जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी कर पाणीपाग विभाग तेज पुरी जगतसिंहपुर केन्द्रापड़ा खुर्धा यही सब जिला मानक प्रबल वर्षा सहित गंजाम और गजपति जिले में अति प्रबल वर्षा नहीं ऑरेंज वार्निंग जारी कर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र एसहित यह लघुचापटी आसंता 21 तारिख बेलू आंध्र प्रदेश काकीनड़ा और मछलीपाटनम मध्य स्थलभाग छुईब बोली पाणीपाग केन्द्र सूचना देछि तेबे ये थिला पाणीपाग केन्द्र प्रथम आकलन लघुचापटी डिप्रेसन रूप नेबा परे आउ केउ सब जिला को अधिक प्रभाव पकईब से नहीं पाणीपाग विभाग जारी करिबो नुआ सूचना तेणु चैनल को सब्सक्राइब कर रखिथांतु सबु समय एही भली पाणीपागर ताजा अपडेट पाई परिबे।